गुड मॉर्निंग। जय वैदिक। मेरा नाम निशा, मैं महाराष्ट्र से हूँ। मैं वैदिक को प्रमोट कर रही हूँ। और कुछ दिनों पहले मैंने आंटी जी को प्रोडक्ट दिया था, तो जानेंगे आंटी जी को कि क्या रिजल्ट आए। आंटी बोलो। तो मेरा एंजियोग्राफी हुआ था, तो तकलीफ होती थी मेरे को एंजियोग्राफी के बाद भी, श्वास की, चलने में, बोलने में। तो अभी मेरे को बोलना भी अच्छा आता, चलने में भी दिक्कत होती नहीं, और अभी अच्छा लगता है। थैंक यू। जय वैदिक।